बैक टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। इस वक्त मैं बच्चे को जो है वो दावत दूंगा जैद मूसा वल्द मोहम्मद मूसा। जैद बेटा अगर आप रेडी हैं तो आ जाएं, आपका टेस्ट हो रहा है टाइपिंग का। वालेकुम सलाम। बेटा एक क्वेश्चन भी कर लूँ आपसे, मुझे बताएं कि सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं? सॉफ्टवेयर कोई से 2-3 सॉफ्टवेयर्स के नाम बता दें जो भी कभी आपने ऑपरेट किए हो। कोई नहीं ऑपरेट किया कभी, कोई सॉफ्टवेयर नहीं चलाया इधर तो देखें, इस तरफ तो देखें, आपने कभी कोई सॉफ्टवेयर चलाई ही नहीं है। सोच ले, है कोई चलाया है इससे पहले कोई सॉफ्टवेयर? खैर बैठ जाए आप तो यार बड़ा इंटरेस्टिंग जो है वो मामला बन गया है। अच्छा बेटा ये तो सवाल एक बन गया है हमारा बहुत बड़ा कि सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, कि व्हाट इज़, अगर आपसे कोई पूछ ले कि व्हाट इज़ सॉफ्टवेयर, माशाल्लाह हम जो है वो सॉफ्टवेयर का कोर्स कर रहे हैं, हम ऑफिस का कोर्स पढ़ रहे हैं, हम वर्ड पढ़ रहे हैं, एक्सेल पढ़ रहे हैं, पावर पॉइंट पढ़ रहे हैं, इन पेज पढ़ रहे हैं। तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि सॉफ्टवेयर क्या होते हैं तो कोई आंसर तो आपको रिप्लाई करना चाहिए ना यार। अच्छा सॉफ्टवेयर्स कंप्यूटर के अंदर बरकी लहरों की शक्ल में मौजूद होते हैं। हम इन्हें छू तो नहीं सकते लेकिन हम इनसे वर्किंग ले सकते हैं, काम ले सकते हैं। इस कोर्स के अंदर आप जितने भी प्रोग्राम पढ़ेंगे वो सारे सॉफ्टवेयर्स हैं। बेसिकली विंडो जो इसके अंदर इंस्टॉल है ये बजाते खुद एक सॉफ्टवेयर है यहाँ पर। तो ज़ाहिर है आपको नाम लेना चाहिए कि विंडो भी सॉफ्टवेयर है जनाब, वर्ड भी सॉफ्टवेयर है, एक्सेल भी सॉफ्टवेयर है, पावर पॉइंट भी सॉफ्टवेयर है। तो ये तो बड़ा जो है वो एक आसान आंसर था। यहाँ पर आपसे पहले तमाम लोगों ने आंसर फटाफट जो है वो प्ले किए हैं। खैर चलें कोई बात नहीं, मुझे लगता है कि आपने बुक का कोई भी पेज जो है वो रीड नहीं किया, ऐसे ही है, शायद ऐसा ही है, लेकिन इसे रीड करें बेटा, लाजमी आप ही के लिए लिखी गई है। टाइपिंग में रेडी हैं? ठीक है, होम रोई है आपकी? ठीक है, अगर रेडी हैं तो फिर आप जाएँ अपनी चेयर पर और हमें जो है वो अपना बेस्ट स्कोर देने की कोशिश करें। शाबाश। अच्छा जी ठीक है बेटा, नॉर्मल में ही ये भी बच्चा जो है वो लिखेगा, अदरवाइज़ लॉन्ग पे हमें लिखना पड़ेगा। लॉन्ग पे लिख रहे हैं, नॉर्मल पे लिख रहे हैं? नहीं नॉर्मल पे आ जाएं बेटा, फ़िलहाल नॉर्मल पे आ जाएं, क्योंकि लॉन्ग पे ही लेना था टेस्ट, लेकिन टाइम चूँकि ओह मुझे लगता है इसका क्लिक जो है वो नहीं सही काम कर रहा, ऐसे ही हो रहे। चलें शुरू कर दें जिस पे है, फिर ये बाद में जो है वो इसका माउस तब्दील करें अगर इसका जो है वो बटन नहीं वर्किंग कर रहा प्रॉपर। गलतियाँ ना जाने दिया करें बच्चों, हमेशा मैं कहता हूँ कि गलतियाँ ठीक किया करें। गलती का के साथ जो है वो डॉक्यूमेंट थोड़ी होता है। शहबाज देंगे टेस्ट यार, अभी दें टेस्ट, छुट्टियाँ करके आए हैं, कल को फिर होम रोक या यस ठीक है फिर आज का दिन जो है वो हम आपको गुंजाइश देते हैं, क्योंकि अभी आप न्यूली हैं, बिल्कुल ही न्यू हैं। कल भी कुछ बच्चों के हमने टेस्ट लेने हैं, उनके साथ आप शामिल हो जाएं, कल तक तैयारी कर लें। अभी जो है वो जैद मूसा का टेस्ट हो रहा है। जैद मूसा जो है वो शार्प स्टूडेंट है, देखते हैं कि स्कोर हमें ये क्या देता है। वेरी गुड। जैद मूसा की बुक का कवर फटा हुआ है, बुक की कंडीशन अच्छी नहीं है, इम्प्रेशन अच्छा नहीं है तो आपकी जो है वो जॉब के चांसेस कम हो जाते हैं। हमेशा जो है वो अच्छे इम्प्रेशन के साथ ही आप लोगों ने जाना होता है कहीं पर भी जाना हो। $42 शाबाश, ये बेहतर है यार। अभी जो है वो इसकी क्या स्पीड थी हुसनैन की? हुसनैन क्या स्पीड थी आपकी? 45। आपकी जैद मूसा 42? बिल्कुल ठीक है, 42 नोट करते हैं आप। वेरी गुड शाबाश, 40 से बरकैफ आप ऊपर हैं, लेकिन 50 से ऊपर होना चाहिए था।
आप लोगों को। तो अभी जो है वो 42 पे हम इसे क्लोज़ कर रहे हैं। ठीक है बेटा, चले जाएं।